वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्नोमोड। दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है और मैं आज आया हूँ एक रिव्यू वीडियो लेकर। सर्दी खांसी के लिए एक काफ़ी अच्छा दवाई है। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो, इसका नाम है डाबर हनी टच और ये कोई दवाई बोल के एकदम आयुर्वेदिक किस्म का दवाई है। इसको आप बच्चों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये डोसेज आप देख सकते हो। चिल्ड्रन के लिए 1 टीस्पून यानी कि 5 ml 3 to 4 टाइम्स अ डे, और एडल्ट के लिए 2 टीस्पून 10 ml 3 to 4 टाइम्स अ डे। तो इसमें क्या कुछ डाला गया है? एक्चुअली एक काफ़ी बेहतरीन एक मेडिसिन है और इसमें कोई केमिकल यूज़ नहीं किया गया है। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख लीजिए, इसका मेन इंग्रेडिएंट है हनी, यानी कि इसमें कोई अल्कोहल दूसरी कफ सिरप की तरह जो अल्कोहल मिला होता है वो ऐसा नहीं है। इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है हनी, और हनी के अंदर तुलसी दिया गया है, मूंगफली दिया गया है और जिंजर दिया गया है, और ये बनस्पा बोल के कुछ है, ये दिया गया है। और क्या कुछ है आप यहाँ पर मैं जूम करके आप लोगों को दिखा देता हूँ, तो आप वीडियो पॉज करके आप पढ़ सकते हो। तो ये देखिए क्या कुछ इसका इंग्रेडिएंट है, आप खुद ही देख लीजिए। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे इंग्रेडिएंट से ये प्रोडक्ट बनाया गया है और इसका एमआरपी है 115 रुपीज़। ठीक है, ये देखिए 115 रुपीज़ इसका एमआरपी है। ऑनलाइन परचेस करेंगे तो काफ़ी कम प्राइस में भी आपको 100 रुपीज़ के अंदर मिल सकता है, और ये 100 ml का है। तो अंदर की भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो एक कफ के लिए, ठीक है ना, आपका काशी हो रहा है, कफ हो रहा है, सर्दी काशी है, सर्दी काशी के लिए एक काफ़ी बेहतरीन दवाई है। और दूसरी और एक अच्छा दवाई है बाइटो कफ, वो भी आयुर्वेदिक दवाई है बाइटो कफ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसका क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, मैंने खुद इस्तेमाल किया। और तो एक सर्दी खांसी में काफ़ी बेहतरीन दवाई है, मेरा खुद का एक्सपीरियंस ये बोल रहा है। और इसके संग आपको और एक चीज़ करना है, आपका जो आप राइस खाते हो, भात खाते हो राइस, उसके संग जो हल्दी है, हल्दी मीन्स एकदम अनराइप हल्दी, यानी कि अनप्रोसेस्ड हल्दी, कांचा हल्दी जिसको बोलते हैं, कांचा हल्दी आपको मिक्सर में ग्राइंड करके और थोड़ा सा ऑयल, और थोड़ा सा ऑयल मीन्स मस्टर्ड ऑयल, थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा सॉल्ट मिला के आपको 2 बार दिन में लेना है, कांचा हल्दी। ठीक है, जिसको यानी कि टर्मरिक जिसको कहते हैं, पर वो प्रोसेस टर्मरिक नहीं, पाउडर टर्मरिक नहीं, जो एकदम अनप्रोसेस्ड जो टर्मरिक होता है ना, हाँ हल्दी, तो उसको आपको ग्राइंड कर लेना है और भात के संग यानी कि राइस के संग आपको वो लेना है दिन में 2 बार। ठीक है, और राइस थोड़ा सा हॉट होना चाहिए, एकदम ठंडी राइस से आप मत लीजिए, और साथ ही साथ इसको सेवन कीजिए तो आपका सर्दी काशी तुरंत चला जाएगा। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं बोल रहा हूँ। और इसी की ही तरह और एक अच्छा दवाई है बाइटो कफ, वो भी आप ले सकते हो, पर ये दवाई काफ़ी अच्छा है, आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ सब्सक्राइब। तो आज का वीडियो यही है, एक सर्दी खांसी के लिए काफ़ी अच्छा दवाई है जिसमें कोई रासायनिक केमिकल मिला हुआ नहीं है। ये बिल्कुल ही एकदम आयुर्वेदिक मेडिसिन है, तो आपको ये लेना चाहिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ सब्सक्राइब। हैव ए नाइस डे। ओके बाय।